हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर अपनी रिंगटोन चेंज करनी है तो कैसे करेंगे। इसी वीडियो में आपको बताएंगे अपने फ़ोन के अंदर कोई भी रिंगटोन चेंज करनी है, सेट करनी है तो कैसे करेंगे। तो रिंगटोन चेंज करने के लिए सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आप जाएंगे साउंड एंड वाइब्रेशन में। इसमें जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है तो हमें लगेगी फ़ोन सिम 1 फ़ोन रिंगटोन। इस पर जाएंगे तो यहाँ से आपको अलग अलग रिंगटोन देखने के लिए मिल जाती है। अपने फ़ोन के अंदर जो भी रिंगटोन आपको चाहिए वो यहाँ से जाके यूज कर देंगे। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर कोई भी रिंगटोन अपने फ़ोन में चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल करें सब्सक्राइब। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।